मारुति की स्विफ्ट डिजायर है, 2023 का मॉडल है। ये गाड़ी पेट्रोल और सीएनजी है। 6 इंजन का लाइट आता है, ना ही सीएनजी पे कन्वर्ट हो रहा है, और अगर आप पेट्रोल पे चलाते हो तो पूरा का पूरा पेट्रोल पी जाता है, एवरेज बिल्कुल ही नहीं है। तो चेक इंजन का लाइट स्कैनर की मदद से 2 मिनट के अंदर प्रॉब्लम कैसे पकड़ना है, कैसे उसको सोल्व करना है, लाइव आपके सामने दिखाऊंगा। वीडियो लास्ट तक देखना प्लीज। है लॉन्च का SCAN+X, 3 कोड इसके अंदर आ रहे हैं। गाड़ी को मैंने कर दिया स्टार्ट करने के बाद लाइव डाटा की मदद से 2 मिनट में इस फोल्ड को पकड़ते हैं। आइए देख रहे हैं तो O2 सेंसर बैंक 1 ये पूरा स्टक हो चुका है, मतलब ये कुछ काम ही नहीं कर रहा है। ये सेंसर एक ही वोल्टेज पे स्टक हो चुका है। इस केस में क्या होगा, फ्यूल और एयर का मिक्सर सही होगा नहीं, कभी फ्यूल ज्यादा मारेगा कभी कम मारेगा, पूरा गड़बड़ रहेगा मामला। ये हमेशा फ्लक्चुएट होना चाहिए। अब लाइव सेंसर चेंज करके आपके सामने दिखाता हूं और फिर लाइव डाटा में भी ले चलूंगा आपको। सेंसर है जो हमने गाड़ी में निकाल दिया है। दूसरा सेंसर फॉर चेकिंग के लिए लगा रहा हूं ताकि आप लोगों को पता चल सके प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है नहीं हो रहा। अब गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूं, चालू हो गया। चेक लाइट का भी मत देखो, पहले आगे लाइव डाटा में ले चलता हूं, फिर चेक लाइट दिखाता हूं आपको। ये ग्राफ देखिए, आप देख रहे हैं ग्राफ देखिए, इस तरीके से प्रॉपर स्विचिंग होनी चाहिए। देख रहे हैं बैंक 1 सेंसर 1 एक ही पोजीशन पे स्टक नहीं रहता है, ये चेंज होते रहता है। देखिए इस तरीके से अगर डायग्नोसिस करोगे तो 100% प्रॉब्लम सॉल्व होगा। एक जगह पे वो स्टक नहीं रहता है, उसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, जो वोल्टेज आते हैं वो चेंज होते रहते हैं। एक जगह पे स्टक हो गया मतलब आपका प्रॉब्लम है। अभी गाड़ी सीएनजी में कन्वर्ट हो रही है वो देखिए, और फॉल कोड सॉल्व वर्क नहीं हुआ, क्लियर वर्क नहीं हुआ वो देखिए। आप तो गाड़ी सीएनजी पे चल रहा है और तो कोई भी कोड नहीं है, अभी एक भी कोई फॉल्ट कोड नहीं है, सब कुछ क्लियर हो चुका है पूरा मामला।